हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्टडी वॉच में आपका स्वागत है। आज हम एक्सप्लेन करेंगे एनसीईआरटी के इंग्लिश की क्लास 7 के हनीकॉम के चैप्टर 9 अ बाईसाइकिल इन गुड रिपेयर के सेकेंड पार्ट को। ही देन सेड, तब उसने कहा, दैट की वाइल ही वॉज अबाउट इट, जब वो इसमें इन्वॉल्व है, जब वो इसमें, यहाँ पर अबाउट का मतलब क्या है, इन्वॉल्व और बिजी, जब वो इसमें बिजी है, इन्वॉल्व है, ही वुड सी द चेन फॉर मी, और वो अब मेरे लिए अब इसकी चेन भी देखेगा, यानी इस चेन को भी अब वो एग्जामिन करना चाहेगा, इसकी भी। एंड और एट वंस, और तुरंत, बिगन टेकिंग ऑफ द गियर केस, और तुरंत ही उसने गियर केस को, गियर बॉक्स को निकालना शुरू कर दिया। टेकिंग ऑफ का मतलब लीव द ग्राउंड, जैसे टेक ऑफ प्लेन के लिए इस्तेमाल होता है। जब हम लोग फ़्लाइट में जब सफ़र करते हैं प्लेन में, तो फ्लाइट के लिए भी टेक ऑफ का इस्तेमाल किया जाता है, उसका मतलब होता है लीव द ग्राउंड। लेकिन यहाँ पर जो हम कहेंगे टेक ऑफ का मतलब होगा डिपार्ट हैस्टली, मतलब जल्दी से उसे अलग कर दिया। एट वंस, तुरंत ही बिगैन ऑफ द गियर केस, उसने तुरंत ही गियर केस को निकाल दिया जल्दी से। आई डिड ट्राई टू डिसवेड हिम फ्रॉम दैट, मैंने उसे इससे, आई ट्राइड टू डिसवेड, मैंने उसे डिस्करेज करने की, मैंने उसे रोकने की कोशिश की ऐसा करने से। डिसवेड का मतलब डिस्करेज, परसवेड इसका एंटोनिम है, जिसका मतलब होता है परसवेड मीन्स करेज एंड डिसवेड मीन्स डिस्करेज। टोल्ड हिम, मैंने उसे बताया, व्हाट एन एक्सपीरियंस फ्रेंड ऑफ माइन वंस सेड टू मी सोलेमली, जैसा मैंने उसे बताया कि मेरे एक अनुभवी दोस्त ने, एन एक्सपीरियंस फ्रेंड ऑफ माइन, मेरे एक अनुभवी दोस्त ने, वंस एक बार, सेड कहा था मुझसे, सेड टू मी मुझे बताया था, बहुत सोलेमली, बहुत इन अ वेरी सीरियस मैनर, बहुत सोलेमली मीन्स इन अ वेरी सीरियस मैनर, उन्होंने मुझे बहुत सीरियसली बताया था। इफ़ एनीथिंग गोज़ रॉन्ग विद द गियर केस, अगर कोई गियर केस खराब हो जाए, इफ़ एनीथिंग गोज़ रॉन्ग, अगर गियर केस खराब हो जाए, टू द मशीन, तुम उस मशीन को, उस बाईसाइकिल को बेच दो, एंड बाई अ न्यू वन, तुम एक नई खरीद लो, इट कम्स चीपर, ये थोड़ा सस्ती आती है। गोज़ रॉन्ग का मतलब क्या हो सकता है, मेल फंक्शन, जो सही से काम ना करे, या फिर डेवलप अ फॉल्ट, जिसमें कोई खराबी आ जाए, तो हम इसको ऐसा कह सकते हैं, इफ़ एनी थिंग गोज़ रॉन्ग विद योर गियर केस, अगर आपका गियर केस ख़राब हो जाए, इसे बेच दो और एक नई मशीन खरीद लो, ये सस्ती आएगी। ही सेड, उसने कहा, पीपल टॉक लाइक दैट हु अंडरस्टैंड नथिंग अबाउट मशीन, उसने कहा, लोग इस तरह की बातें करते हैं जिन्हें बिल्कुल भी मशीन के बारे में नहीं पता होता है। नथिंग इज़ चीपर दैन टेकिंग ऑफ अ गियर केस, नथिंग इज़ ईजियर, इससे आसान कुछ नहीं है, दैन टेकिंग ऑफ अ गियर केस को निकालने से। आई हैड टू कन्फेस, मुझे इस बात को मानना पड़ा, आई हैड टू कन्फेस मीन्स आई हैड टू एडमिट, मुझे इस बात को मानना पड़ा, ही वॉज राइट, वह सही था। इन लेस दैन 5 मिनट्स, 5 मिनट्स के अंदर, ही हैड द गियर केस इन 2 पीसेस, उसने गियर केस के 2 टुकड़े कर दिए। लाइंग ऑन द पाथ, और वो अब फुटपाथ पर पड़े थे। एंड वॉज ग्रोवलिंग फॉर स्क्रूज, और वो फिर ज़मीन पर लाई डाउन एंड ग्रोलिंग का, जिसे मैंने आपको पहले बताया, मतलब रेंगना, अपने पेट के बल चलना। वॉज ग्रोलिंग फॉर स्क्रूज, उसके बाद वो स्क्रूज के लिए, बोल्ट के लिए मैं उसे ढूंढने लगा। ही सेड इट, उसने कहा, इट वॉज ऑलवेज अ मिस्ट्री टू हिम, कि उसके लिए ये एक बिल्कुल रहस्य है, बिल्कुल ये पजल है, मिस्ट्री मीन्स पजल, ये एक बिल्कुल पजल है उसके लिए। दैट द वे स्क्रूज डिसअपियर, जिस तरह से स्क्रूज जो हैं वो गायब हो जाते हैं, जिस तरह से स्क्रूज गायब हो जाते हैं, मिलते नहीं हैं, ये उसके लिए एक मिस्ट्री है। डिसअपियर्ड को हम क्या कह सकते हैं, वैनिश्ड, जिसका मतलब होता है सीज टू अपीयर और सीज टू बी विजिबल, जिसे देखना, जो दिखाई ना। कॉमन सेंस कंटिन्यू टू विस्पर टू मी, और जो मेरा कॉमन सेंस था, जो मेरा गुड सेंस था, जो मुझे सही, मेरा इंट्यूशन था, मेरे अंतर आत्मा की जो आवाज़ थी, जो मेरे अंदर की आवाज़ थी, कंटिन्यू टू, लगातार मुझे
विस्पर कर रही थी। मरमर, विस्पर को हम कह सकते हैं मरमर। स्पीक इन अ सॉफ्ट वॉइस जिसको हम कहते हैं उसी को विस्पर कहते हैं। तो लगातार उसके मन में ये बात आ रही थी, स्टॉप हिम, उसे रोक दो। वो बराबर ये सोच रहा था कि इसे रोक दें ऐसा करने से। बिफोर ही डज एनी मोर मिसचीफ, कि इससे पहले कि वो और ज़्यादा कुछ गलतियां करे। मिसचीफ का मतलब ऐसे तो शरारत होता है जो बच्चों के लिए इस्तेमाल करते हैं कि, लेकिन यहाँ पर हार्म और ट्रबल, कि वो इससे और कोई नुकसान करे या फिर परेशानी खड़ी करे, उसे रोक देना चाहिए। यू हैव अ राइट टू प्रोटेक्ट योर ओन प्रॉपर्टी फ्रॉम द रैवेजेस ऑफ अ ल्यूनाटिक। यू हैव अ राइट, आपके पास अधिकार है, टू प्रोटेक्ट योर ओन प्रॉपर्टी, आपकी अपनी संपत्ति को बचाने का, फ्रॉम द रैवेजेस ऑफ अ ल्यूनेटिक, बर्बादी से किसी पागल के, यानी कोई पागल उसे बर्बाद करे, आपको अपनी प्रॉपर्टी को बचाने का पूरा हक है। यहाँ रैवेजेस का मतलब ले वेस्ट, जो बर्बाद करे। यहाँ पर जो मीनिंग दी गई है रैवेजेस का मतलब डैमेजेस, नुकसान से बचाने का, तो किसी पागल के। तो ल्यूनेटिक, ल्यूनेटिक का मतलब तो जैसे अगर मेडिकल में देखा जाए, साइकोलॉजी में, तो उसका मतलब होता है पागल, मेंटली इल, जो आदमी मेंटली इल होता है। लेकिन यहाँ पर हम कह सकते हैं ल्यूनेटिक का मतलब एन एक्सट्रीमली फूलिश और एक्सेट्रिक पर्सन, एक बहुत ही बेवकूफ़ और सन की किस्म का आदमी। टेक हिम बाय द स्कफ ऑफ द नेक, कि उसकी गर्दन पकड़ लें, उसको गर्दन से पकड़ें, एंड किक हिम आउट ऑफ द गेट, और उसे दरवाजे से बाहर फेंक दें। उसका मन ऐसा कर रहा था अपनी प्रॉपर्टी को बचाने के लिए, अपनी मशीन, अपनी बाईसाइकिल को बचाने के लिए, कि उसकी गर्दन पकड़े और उसको सीधा उठा करके दरवाजे गेट के बाहर से फेंक दिया जाए। बट लेकिन आई एम वीक व्हेन इट कम्स टू हर्टिंग अदर पीपल्स फीलिंग, लेकिन मैं थोड़ा कमज़ोर हो जाता हूँ या कमज़ोर हूँ जब किसी दूसरे आदमी के भावनाओं को ठेस पहुँचाने की बात आती है। एंड आई लेट हिम मडल ऑन, और मैंने उसे वो मडल, यहाँ पर मडल का मतलब गड़बड़ हम कह सकते हैं, और मैंने उसे वो गड़बड़ और वो मिक्स जो चीज़, वो उसे मैंने करनी। ही गेव अप लुकिंग फॉर द रेस्ट ऑफ द स्क्रूज, फिर उसने क्या किया, उसने फिर ही गेव अप लुकिंग फॉर, उसने ढूंढना बंद कर दिया, द रेस्ट ऑफ द स्क्रूज, जो बचे हुए स्क्रूज थे, बोर्ड्स थे, अब उसने ढूंढना बंद कर दिया। गिव अप मीन्स स्टॉप मेकिंग एफर्ट्स, किसी काम को करना बंद कर देने को हम क्या कह सकते हैं, गिव अप, स्टॉप मेकिंग एफर्ट्स, प्रयास करना बंद कर देना, इट मीन्स गिव। लुकिंग फॉर का मतलब सर्च। ही सेड, उसने कहा, स्क्रूज हैड अ नैक ऑफ टर्निंग अप व्हेन यू लीस्ट एक्सपेक्टेड देम। ही सेड, उसने कहा कि स्क्रूज जो होती हैं, हैड अ नैक, उनके पास एक स्पेशल स्किल होती है, एक नेचुरल स्किल होती है। नैक का मतलब स्किल होती है ऑफ टर्निंग अप, एक तरह से लुढ़कने की, घूम जाने की। व्हेन यू लीस्ट एक्सपेक्टेड देम, जब आप उनसे ऐसा बहुत कम उम्मीद करते हैं, मतलब जब आप चाहते हैं कि ये बिल्कुल भी हिले डुले ना, ये यहीं रहे, तब आप देखते हैं कि उनके पास एक विशेष प्रकार की स्किल और कौशल होता है जिससे वो लुढ़क के कहीं इधर उधर चले जाते हैं। एंड दैट नाउ ही वुड सी टू द चेन, फिर उसके बाद उसका ध्यान फिर से किधर गया, वो चेन की तरफ गया, फिर वो चेन को देखने लगा। ही टाइटेंड इट टिल इट वुड नॉट मूव, ये उसे तब तक कसता जब तक वो बिल्कुल टाइट ना हो जाती। नेक्स्ट, फिर बाद में, ही लूजन इट अनटिल इट वॉज ट्वाइस एज लूज एज इट वॉज बिफोर, और ये इसे इतना, नेक्स्ट ही लूजन इट, फिर वो उसे इतना लूज करता, अनटिल, जब तक कि वो इतनी ढीली ना हो जाती जितनी वो इसके पहले थी, उससे दुगनी ढीली ना हो जाती, तब तक ये इसे लूज करता रहता, ढीला करता रहता। देन, तब, ही सेड, उसने कहा, वी हैड बेटर थिंक अबाउट गेटिंग द फ्रंट व्हील बैक इनटू इट्स प्लेस अगेन, तब उसने कहा कि वी हैड बेटर थिंक, अब हमारे लिए बेहतर ये होगा, गेटिंग द फ्रंट व्हील बैक, जो सामने वाला पहिया है उसे फिर से वापस उसकी ही पोजीशन पर, उसकी ही प्लेस पर लगा दिया जाए। आई हेल्ड द फॉक ओपन, मैंने जो चिमटा था, जो पांचा था, उसे मैंने वाइड ओपन मतलब पकड़ा। एंड, और, ही वरीड विद द व्हील, फिर उसे उस पहिए की चिंता होने लगी।
एट द एंड ऑफ 10 मिनट्स, 10 मिनट के बाद, आई सजेस्टेड, मैंने उसे सजेस्ट किया, मैंने उसे सजेशन दिया, ही शुड होल्ड द फॉग, कि वो होल्ड फॉग को पकड़े, एंड दैट, और कि आई शुड हैंडल द व्हील, और मैं व्हील को फिक्स करूं, और मैं व्हील को हैंडल करूं, उसे संभालूं, एंड वी चेंज द प्लेसेस, और हमने अपना स्थान बदल लिया, वी एक्सचेंज द प्लेसेस, और हमने अपना स्थान बदल लिया। एट लेंथ का मतलब आफ्टर ए लॉन्ग टाइम, मतलब थोड़ी देर बाद। ऐसे एट लेंथ का एक और मतलब होता है जिसको हम कहते हैं इन डिटेल, या फिर बहुत ही डिटेल से, ही एक्सप्लेन एट लेंथ, उसने बहुत डिटेल से समझाया, तो उसको हम कैसे, एट लेंथ का मतलब फुली भी होता है, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब होगा आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, थोड़ी देर बाद, थोड़ी समय बाद। वी डिड गेट द थिंग इनटू पोजीशन, फिर सारी चीज़ें अपने स्थान पर आ गई, हमने सारी चीज़ों को अपने स्थान पर कर दिया। एंड, और द मोमेंट इट वॉज इन पोजीशन, और जैसे ही ये सारी चीज़ें अपनी स्थिति में आई, ही बस्ट आउट लाफिंग, और वो अचानक हंसने लगा। बस्ट आउट लाफिंग का मतलब सडनली स्टार्ट लाफिंग। आई सेड, मैंने कहा, व्हाट्स अ जोक, ये क्या मजाक है। ही सेड, उसने कहा, वेल, ठीक, आई एम एन एस, मैं एक गधा हूँ, एस मीन्स गधा, डंकी। इट वॉज द फर्स्ट थिंग ही हैड सेड, ये पहली ऐसी चीज़ थी जो उसने कहा था, दैट मेड मी रिस्पेक्ट हिम, जिसकी वजह से मेरे मन में उसके लिए इज्जत आई। आई आस्क्ड हिम, मैंने उससे पूछा, व्हाट हैड लेड हिम टू द डिस्कवरी, ऐसी खोज करने, ऐसी तुम गधे हो, ये तुम्हें कैसे पता चला, किस वजह से तुम्हें तुम इस निष्कर्ष तक पहुँचे कि तुम एक गधे हो, ये खोज तुम्हें कैसे हुई। ही सेड, उसने कहा, वी हैव फॉरगॉटन द बॉल्स, हम बॉल्स भूल गए हैं, मीन्स फॉरगॉटन मतलब भूल गए हैं, बॉल्स का मतलब यहाँ बियरिंग, जो बियरिंग उसने निकाली थी अपने साइकिल में लगाने के लिए व्हील के, वो चीज़ वो भूल गए। उसने कहा, वी हैव फॉरगॉटन द बॉल्स, हम वो बियरिंग्स भूल गए हैं। आई लुक्ड फॉर माई हैट, मैंने अपनी हैट ढूंढ। इट वॉज लाइंग टॉप्सी टर्वी इन द मिडिल ऑफ द पाथ, और ये बिल्कुल रास्ते में, जो फुटपाथ था उसके बीच में अपसाइड डाउन, उल्टी पड़ी हुई थी। अपसाइड डाउन, टॉप्सी टर्वी का मतलब अपसाइड डाउन, अपसाइड मतलब ऊपर कोई भी चीज़ अगर है तो उसका सर अगर नीचे है और पाँव ऊपर, तो उसको टॉप्सी टर्वी या फिर अपसाइड डाउन कह सकते हैं। ही वॉज ऑफ अ चीयरफुल डिस्पोजिशन, वह एक खुश मिजाज इंसान था, यानी हमेशा खुश, उसका स्वभाव बहुत खुश रहने वाला था। डिस्पोजिशन का मतलब टेम्परामेंट। ही सेड, उसने कहा, वेल, वी मस्ट पुट बैक ऑल वी कैन फाइंड, हमें उन सब चीज़ों को जो भी हमें मिले उन्हें फिर से रखना होगा। ट्रस्ट टू प्रोविडेंस, भगवान पर भरोसा रखो या रखें। प्रोविडेंस मीन्स गॉड या फिर प्रोटेक्टिव केयर ऑफ गॉड। वी फाउंड 11, हमें 11 मिले। वी फिक्स्ड 6 ऑन वन साइड, हमने उसे फिक्स किया, जो 11 मिले उसमें से 6 एक साइड किया, फिक्स लगाया। एंड, और 5 ऑन द अदर, और जो 5 बचे थे वो दूसरे साइड लगाए। एंड हाफ एन आवर लेटर, और आधे घंटे बाद, द व्हील वॉज इन इट्स प्लेस अगेन, और जो पहिया था वो बिल्कुल अपने स्थान पर पहले जैसा था। इट नीड हार्डली बी एडेड दैट, इसे कहने की मुश्किल से इसके कहने की ज़रूरत थी। इट रियली डिड वॉबल नाउ, अभी से कोई मुश्किल से ही ये कह सकता था कि ये वास्तव में वॉबल कर रही थी या फिर करती थी। अ चाइल्ड माइट हैव नोटिस्ड इट, एक बच्चा भी इसे देखकर बता सकता था कि अब इसमें कोई भी वॉबलिंग नहीं है। ही सेड, उसने कहा, इट वुड बी डू फॉर द प्रेजेंट, अभी के लिए इससे काम चल जाएगा, यानी फॉर द टाइम बीइंग ये ठीक है, इससे काम चल जाएगा, अभी तक ये ठीक ठाक है। आई सेड, मैंने कहा, वॉचिंग यू डू दिस इज़ ऑफ रियल यूज़ टू मी। वॉचिंग यू टू डू दिस, तुम्हें ऐसा करते हुए देखना मेरे लिए बड़ा अच्छा अनुभव है। रियल यूज़ टू मी का मतलब मेरे समय का सबसे अच्छा उपयोग है, या फिर मुझे बहुत अच्छा लगता है।
मुझे अच्छा लगा। इट इज़ नॉट ओनली योर स्किल दैट फैसिनेट्स मी, ये सिर्फ तुम्हारी स्किल ही नहीं है, कौशल ही नहीं है तुम्हारा जो मुझे अट्रैक्ट करता है। फैसिनेट्स मीन्स अट्रैक्ट। इट इज़ योर चीयरी कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ, ये तुम्हारा जो चीयरफुल कॉन्फिडेंस है तुम्हारे अंदर वो भी मुझे अट्रैक्ट करता है। योर इनएक्सप्लिकेबल होपफुलनेस, और जो तुम्हारी अनडिफाइनेबल अनएक्सप्लेनेबल, इनएक्सप्लिकेबल का मतलब अनएक्सप्लेनेबल या फिर अनडिफाइनेबल, जो तुम्हारा ये आशा से भरा हुआ तुम्हारा ये फील ऑफ होप है, होपफुलनेस है, वो मुझे बहुत अट्रैक्ट करता है। दैट डज मी गुड, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। मतलब तुम्हारी ये जो होपफुलनेस है, जो तुम्हारा कॉन्फिडेंस है और जो तुम्हारी स्किल से ज़्यादा मुझे ये बहुत चीज़ें भाती हैं तुम्हारी। दस, इस तरह इनकरेज्ड, इससे इनकरेज होकर, इससे थोड़ा और उत्साहित होकर, ही सेट टू वर्क टू रिफिक्स द गियर केस, वो फिर से गियर केस को रिफिक्स करने लगा। ही स्टूड इन द बाईसाइकिल अगेंस्ट द हाउस, उसने साइकिल को उल्टे खड़ा कर दिया। अगेंस्ट मीन्स इन अपोजिशन टू, मतलब उससे सपोर्ट लेकर एक दीवार के जो घर का दीवार है, घर की दीवार है, उससे उसने सपोर्ट लेकर उसे खड़ा कर दिया। एंड और वर्क फ्रॉम द ऑफ साइड, और उसने फिर ऑफ साइड से काम करना शुरू कर दिया। ऑफ साइड मीन्स यहाँ पर दिया हुआ है, इसको आप लोग देख सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर एक तरह से कह सकते हैं दाएं साइड से या बाएं साइड से। ऑफ एंड ऑन को हम इस तरह से ले सकते हैं। देन ही स्टूड इट अगेंस्ट द ट्री, फिर उसने उस साइकिल को एक पेड़ के सपोर्ट में खड़ा कर दिया। एंड वर्क फ्रॉम द ऑन साइड, उसके बाद फिर ये ऑन साइड से काम करने लगा। देन आई हेल्ड इट फॉर हिम, फिर मैंने इसे पकड़ लिया उसके लिए। वाइल ही ले ऑन द ग्राउंड विद हिज हेड बिटवीन द व्हील्स, जब उसने हेल्ड इट फॉर हिम, मैंने उसके लिए इसे पकड़ा जब वाइल ही ले ऑन द ग्राउंड, जब वो ग्राउंड पर लेट गया। विथ हिज हेड बिटवीन द व्हील्स, अपने सिर को दोनों पहियों के बीच में रख कर। आई हेल्ड इट फॉर हिम, मैंने इसे पकड़ा। वाइल ही ले ऑन द ग्राउंड, जब वो ग्राउंड पर लेट गया। विथ हिज हेड बिटवीन द व्हील्स, अपने सिर को पहियों के दोनों बीच में रख करके। एंड वर्कड एट इट फ्रॉम द बिलो, और उसे नीचे से काम करने लगा। एंड ड्रॉप्ड ऑयल अपॉन हिम, और उसने तेल अपने ऊपर गिरा लिया। देन तब ही टूक इट अवे फ्रॉम मी, फिर वो ये मेरी बाईसाइकिल लेकर के मुझसे दूर चला गया। एंड डबल्ड हिमसेल्फ अक्रॉस इट टिल ही लॉस्ट हिज बैलेंस एंड स्लिड ओवर ऑन हिज हेड, और ही डबल्ड हिमसेल्फ, उसके बाद उसने ये डबल मीन्स यहाँ पर रैन, और वो दौड़ा तेज़ी से और अपना बैलेंस, उसका बैलेंस बिगड़ गया और वो वहाँ पर गिर गया अपने सिर के। देन ही लॉस्ट हिज टेम्पर, उसके बाद उसे गुस्सा आ गया। ही लॉस्ट हिज टेम्पर मीन्स गॉट एंग्री, ही लॉस्ट हिज टेम्पर, फिर उसे गुस्सा आ गया। एंड ट्राई टू बुलिंग द थिंग, उसके बाद उसने चीज़ों को धमकाना शुरू कर दिया। बुलिंग का मतलब धमकाना, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं इंटीमिडेटिंग, ही स्टार्टेड इंटीमिडेटिंग द थिंग्स। बाईसाइकिल आई वॉज ग्लैड टू सी, जिस साइकिल को देखकर मुझे खुशी होती थी। शोड स्पिरिट, उसने भी अपना करेज दिखाया। एंड द subsequent proceedings degenerated into the little else than the rough and tumble fight between him and the machine। और उसकी जो बाद की घटना हुई, सब्सिक्वेंट का मतलब फॉलोइंग यानी कमिंग, उसके बाद की प्रोसीडिंग्स का मतलब घटना, जो घटना हुई, जो कोर्स ऑफ एक्शन हुआ, उसके बाद वो डिजेनरेटिंग इनटू लिटिल, वो थोड़ा सा आप कह लीजिए कम था, अलग था उससे जो एक लड़ाई होती है रफ एंड टम्बल, जो विदाउट रूल फाइट होती है, उससे बस थोड़ा सा ही कम था। बिटवीन हिम एंड मशीन, यानी अब दोनों के बीच में एक तरह से झगड़ा शुरू हो गया जिसका कोई रूल नहीं था। जो वन मोमेंट, एक क्षण, द बाईसाइकिल वुड बी ऑन द ग्रेवल पाथ, जो साइकिल होती वो ग्रेवल पाथ पर होती, फुटपाथ पर होती। एंड ही ऑन
टॉप ऑफ इट, और ये उसके ऊपर होता। द नेक्स्ट, अगले क्षण, द पोजीशन वुड बी रिवर्स, और जो पोजीशन जो स्थिति होती वो बदल जाती। रिवर्स का मतलब यहाँ हम कह सकते हैं चेंज। ही ऑन द ग्रेवल पाथ, वो ग्रेवल पाथ पर होता। द बाइसाइकिल ऑन हिम, और बाइसाइकिल उसके ऊपर होती। ही नाउ ही वुड बी स्टैंडिंग फ्लश्ड विथ विक्ट्री, फिर उसके बाद वो खड़ा हो जाता और एक्साइटेड, जीत की खुशी मनाने लगता। फ्लश्ड का मतलब एक्साइटेड, और जीत की खुशी में वो खड़ा हो जाता। द बाइसाइकिल फर्मली फिक्स्ड बिटवीन हिज लेग्स, और अपने टांगों के बीच में उसके साइकिल को बीच में रख करके। बट लेकिन हिज ट्रम्फ वुड बी शॉर्ट लिव्ड, और जो उसकी जीत होती वो अस्थाई होती। शॉर्ट लिव्ड का मतलब लास्टिंग ओनली अ शॉर्ट टाइम, थोड़ी समय के लिए रहना। बाई अ सडन, अचानक ही, क्विक मूवमेंट, इट वुड फ्री इटसेल्फ, ये अपने आप को तुरंत ही आज़ाद कर लेती। एंड टर्निंग अपॉन हिम, और उसकी तरफ मुड़ जाती। एंड हिट हिम शार्पली ओवर हिज हेड विथ वन ऑफ हिज हैंडल्स, और बहुत एक ज़ोर का, शार्पली का मतलब इंटेंसली और फोर्सफुली, वो उसके ऊपर एक चोट करती अपने एक हैंडल। एट अ 1:15, 15 मिनट्स बिफोर, लगभग जब 15 मिनट, 1 बजने में जब 15 मिनट होता है उस समय को एट अ 1:15 यानी 12:45 पर। 15 मिनट्स बिफोर 1, 1 बजने से 15 मिनट पहले। एट अ 1:15, डर्टी एंड डिशेल्व, थोड़ा गंदा और अनटाइडी। डिशेल्व उसको बोलते हैं जिसके कपड़े और जो बाल वगैरह बिल्कुल गंदे हो जाते हैं, उसे हम डिशेल्व कह सकते हैं, अनटाइडी कह सकते हैं। कट एंड ब्लीडिंग, और उसे कट लग गई थी, चोट लग गई थी और उसे खून निकल रहा था। ब्लीडिंग मीन्स लूजिंग ब्लड। ही सेड, उसने कहा, आई थिंक दैट विल डू, ठीक है अब इससे काम चल जाएगा। एंड रोज, और खड़ा हुआ। गेट अप, और वो गॉट अप, और वो खड़ा हुआ। एंड वाइप्ड हिज ब्रो, और उसने अपना फोरहेड, ब्रो का मतलब फोरहेड, अपना माथा पोछा। द बाइसाइकिल लुक्ड एज इफ इट ऑल्सो हैड इनफ ऑफ इट, और बाइसाइकिल ऐसी लग रही थी, जैसा वो भी बिल्कुल थक गई हो इस लड़ाई से, इस झगड़े से। वो बिल्कुल अब वो भी आगे ज़्यादा लड़ना नहीं चाहती थी, क्योंकि जैसे उसका मित्र बिल्कुल झगड़ा नहीं करना चाहता था, वैसी तरह अब लग रहा था वो साइकिल भी बिल्कुल ऊब गई थी, अब कोई भी ज़्यादा आगे कुछ करना नहीं चाहती थी। हैड इनफ का मतलब वांटेड नो मोर, अब ज़्यादा वो नहीं चाहती थी। विच हैड रिसीव्ड मोस्ट पनिशमेंट, इट वुड हैव बीन डिफ़िकल्ट टू से, इस बात को कह पाना कि किसे ज़्यादा सज़ा मिली, उस साइकिल को या उसके मित्र को, ये कह पाना कठिन था। आई टूक हिम इन टू द बैक किचन, मैं उसे बैक किचन में ले गया। जो एक किचन, बैक किचन एक और कमरा होता है किचन के पीछे, जहाँ पर खाना बनाने से पहले प्रिपरेटरी कुकिंग किया जाता है, जैसे वॉशिंग वगैरह, कटिंग वगैरह, उसको बैक किचन। वेयर सो फार एज वॉज पॉसिबल, उस समय जितना जो संभव था, जिस हद तक जो संभव था वो मैंने किया। सो फार एज का मतलब टू द एक्सटेंट, जिस हद तक वो संभव था उस वक्त वो मैं किया, यानी मैं उसे वहाँ ले गया। ही क्लीन्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को साफ़ किया, यानी उसने अपनी सफाई की। देन आई सेंड हिम होम, फिर मैंने उसे उसके घर भेज दिया। थैंक यू।